काशीनाथ जी आपके फरमाइश पर एक प्यारा सा रिंगटोन लेकर आए हैं। ध्यान दीजिएगा, यदि आप लोगों को भी किसी अन्य नाम का रिंगटोन या शायरी सुनाना है, नाम लिखे, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। काशीनाथ जी, मिस्टर काशीनाथ जी, फ़ोन आया है, फ़ोन उठा लीजिए जल्दी से। काशीनाथ जी सुनिए ना, आपका कॉल आया है, कृपया फ़ोन रिसीव करके बात कर लीजिए, जल्दी से उठा लीजिए, इंतज़ार हो रहा है आपका। काशीनाथ जी प्लीज़ पिक द कॉल।